कुचई बारिपदा आउ बांग्रीपोशी भुवनेश्वर जाऊथवा आमर ट्रेन सुपरफास्ट ट्रेन तो से आपन को देखेबी प्रति स्टेशन दृश्य ता सहित महानदीर दृश्य ता सहित आप प्राकृतिक सौंदर्यर दृश्य आपन देखिक जानीपे केते मनोरम दृश्य आउ आकर्षण होइथिबो। तो देखंतु वीडियोटी आपन केमिति लागुची निश्चय मते जणाइबे। बाइनगड़िया पहुँचलु। आज यात्रा हूँ भुवनेश्वर जोटा कि 1.5 वर्ष पर मुझे जाऊँगी भुवनेश्वर को। सारे कुआडे गले टिकेट दिंतु कुआडे गले भला कुआडे गले सर टिकेट नहीं था हाँ आम भोजपुर पहुँची जाइलु और भोजपुर पहुँची जाए से काउंटर देखिलु जे काउंटर लोक ना सेठू आम जाकि भितर पट पहुँचलु। से कहले एबे मिलबनी लाइन क्रॉस कर देछि तमे बारिपदा स्टॉपेज को जाओ। तो बारिपदा पहुँचला लोक समागम देख। अरे भाई हाथ भांगी देव जे भुवनेश्वर के 110 खंड थी बोधे मुझे जानी। एक्चुअली बारिपदार भुवनेश्वर केते टंका भड़ा मु जानी नथिली। तो जितेबाला मुझे 3टा टिकेट मागिली से मते मोठारू 350 टंका नहीं। तो एक्चुअली जदि कह टिकेट जो मुझे देखिली गोटे टिकेटर दाम हो 115 टंका। तो जहाँफल से 5 टंका मोठारू एक्सट्रा नहीं से कथा छाड़ू। जदि कह बारिपदार 5:26 छाड़ा आप देखुवे टाइम रू ये हूँ आमर क्लीन बारिपदा सिटी स्टेशन। बारिपदार आसला प्राकृतिक मनोरम दृश्य देखी देखी आपन केतेबेले जे बेतनटी पहुँची जिबे जमा जानी पारिबे नाही। तो बेतनटी पुणी आपन बाहरला NH पाइबे सूर्य पुणी आपनकर उदय होउथबो। तो से सब दृश्य देखु देखु आपन आगु आगु माड़ी चलिबे जोटा कि तापर पर आपनकर बालेश्वर रूपसा बालेश्वर एमिति पड़िबो। तो देखु थांतु आ एन्जॉय करंतु। ये होची हमर रूपसा स्टेशन जोटा कि जंक्शन जोटा कि लेफ्ट आड़ को जाइछि कलिकता सीधा आपन जीव जोटा कि आपनकर चेन्नई आड़ को। देखिए तो बालेश्वर केते भीड़ हुए। एक्चुअली आमर बारिपदा जो ट्रेन रोचे एक्चुअली बालेश्वर रु पूरा जाम टोटाली आप सीट पाइबे ना। तो सही समय आसीजे आपणकर देखिपे। तो मुझे कौन कहबी तो रास्तार बाम बटरे मु बसी तो तार अनुभूति जो नेचर जो आपणकर प्राकृतिक सौंदर्यर जो रोचे दृश्य से सबको मु देखु देखु पुणी पहुँची जाइली भद्रक जोटा कि आपणकर गैप रही जाता सर मार्कणा ए सब रहा आमर भद्रक पहुँची थाए।
भद्रक पर हूँ आमर नेक्स्ट टाइप हूँ जाजपुर ता आगर गोटे एमती छोट छोट ब्रिज पड़ता है आउ प्राकृतिक सौंदर्य आप देखा पाइपर तो जोटा बेस्ट आकर्षण ट्रेन सफर यात्रा करवाटा तो आप निश्चित भाव में देखिक खुशी निश्चित भाव तो होते तो आग को देखूँ महानदीर दृश्य देखिए से ब्रिज तो देखिले तो निश्चित भाव में आहरी आकर्षण हो मैंने निश्चित भाव जब आप ट्रेन में बसी नथिबे बसवे तो ये गोटे मुख्य आकर्षण होची ब्रिज रे आपणकर सेपटे ट्रेन चली मुझे चली देखु केमी लगुच मत खाली कहतु देखो ट्रेन धक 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 हो चली आम एपटे चली देखिपे दृश्य उफ मैंने विश्वास करूँ जब भल कैमेरा था मुझे ये वीडियो उठे था आप भाभी भी पाई न था। यह हूँ आमर ओडिशार सबुठारु बड़ नदी कह जाउथबा से हूँ महानदी तो से ब्रिज रे आमे एबे जाउछु तो देखि पारुथबे तार वीडियो आ तार फुटेज जोटा कि महानदी परे परे आपणकर कटक सहर आसी थाए कटक स्टेशन देखिए तापर परे आमर डेस्टिनेशन आमे पहुँची जीवु जोटा कि भुवनेश्वर स्मार्ट सिटी तो आमे मझिरे जाजपुर गैप कर देथिलु तो ये हूँ कटक स्टेशन देखो आम कटक स्टेशन केते क्लीन केते परिष्कार अच्छी।
भुवनेश्वर पहुँची गली टाइम जदि कह ठीक 10:20 तो आज ये हूँ आमर बारिपदारू भुवनेश्वर ट्रेन यात्रार सफर किसी झलक मुझे देखे आम तो 10:30 भितर आम भुवनेश्वर पहुँची जाइलु घर बाहरी 4:30 तो 5.5 घंटार सफर जोटा कि ये आपको मुझे भुवनेश्वर स्टेशन किसी दृश्य देखा कौटी ट्रेन जाऊँगी कौटी आम चलुची केमी आम बाहर को बाहरिलु तार टिकी भिड़ स्नाप गुड़ा सब नहीं तो ये भी आपको जना पड़ुव केते भिड़ आम स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर स्टेशन तो एमती ही आम बाहर को बाहरी जाइथिलु ये हूँ बाहर दृश्य एपटे आस मोदी सरकार की जय पूरा